तो अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन को जो मैंने यखनी बनाई थी उसमें से अलग कर लिया है और यखनी का पानी अलग कर लिया है। यखनी के पानी को क्या करना है फ्रेंड्स, आप लोगों को भी छान लेना है। मैंने भी उसको छान लिया है, मतलब चिकन है वो मैंने अलग कर लिया है और उसके बाद जो हमारा पानी यखनी का है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी जो मैंने प्याज फ्राई की थी, वही प्याज मुझे ऊपर से इसमें ऐड करनी है।